धीरे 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 पूर्व बयान, धीरे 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 पूर्व बयान, मदीना उड़ाए चल, मदीना उड़ाए चल, धीरे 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 पूर्व बयान, मदीना उड़ाए चल। क्या कहने भाई, क्या कहने भाई। धीरे धीरे पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। आइए शेर के साथ इस्तकबाल है आली जनाब इज्जत माप आफ्ताब आलम साहब, रिकान चेयरमैन, रिकान ग्रुप आप कंपनीज का, कि खजानों से किनारा कर रहे हैं, खजानों से किनारा कर रहे हैं, मुशक्कत भी गंवारा कर रहे हैं, खजानों से किनारा कर रहे हैं, मुशक्कत भी गंवारा कर रहे हैं, मुशक्कत भी गंवारा कर रहे हैं। शहंशाह जमाना है मगर वो खुजूरों पर गुजारा कर रहे हैं, खुजूरों पर गुजारा कर रहे हैं। इस शेर के साथ इस्तकबाल है आफ्ताब आलम साहब का कि वो तशरीफ लाए और अपना कलाम पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे दरमियान तशरीफ फरमा इज्जत इमाम आली जनाब मुफ्ती हिलाल साहब, लाल मोहम्मद साहब, और हमारे अजीज दोस्त मौलाना जैद साहब, मौलाना राशिद जलाल साहब और इरफान भाई, इन लोगों का हुक्म हुआ और ये इनकी मोहब्बतें हैं कि जब इनका हुक्म होता है तो हमें आना ही पड़ता है। बहरहाल हमें नात के लिए हुक्म हुआ है। माशाअल्लाह आप लोगों ने कुरान की तिलावत, बच्चों की नात आप लोगों ने सुनी। बड़ा ही मुकद्दस और बड़ी मुकद्दस वो जगह होती है जहाँ पे कुरान की तिलावत, नबी का नाम हो, अल्लाह और उसके रसूल का नाम लिया जाए तो फरमाते हैं कि फरिश्ते अपने परों को फैला लेते हैं। बेशक बेशक। चूंकि ये प्रोग्राम खास करके आपका अज़मत कुरान के ऊपर ये प्रोग्राम है और कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे हमने भी कौम की रोटी खाई है, हमने भी मदरसे की रोटी खाई है। बेशक ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम और ये हकीकत है कि ये जो तालीमगाह और जो मदारिस ये हैं, जो मकतब हैं, इन्हीं से इस्लाम जिंदा। बेशक बेशक। ये हकीकत है कि अगर इस्लाम जिंदा है तो देन सिर्फ और सिर्फ मकादिब और मसाजिद की है। बेशक। अल्लाह हमारे उन बुजुर्गों की कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमाए, उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, जिन्होंने इन मदरसों की बुनियादों का सिलसिला और मकादिब की बुनियादों का सिलसिला शुरू किया। मैं आपको बताता चलूं, इस्लाम के दुश्मन इस्लाम को मिटाने की साजिशें 1400 साल से चली आ रही है, मगर ये कुरान ही है जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने ली। ज़बूर में रद्दो बदल हो गया, बेशक बेशक। तौरात में रद्दो बदल हो गया, इंजील में रद्दो बदल हो गया, मगर अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि इस किताब की जिम्मेदारी की हिफाजत हमारी है और ता कयामत तक इसमें नुक्ते का भी रद्दो बदल नहीं किया जा सकता। बेशक। बहरहाल आप लोगों के सामने मुकर्रिरीन बैठे हुए हैं, वो आपको कुरान की अजमत, मदारिस की अजमत, मकादिब की अजमत आपको समझाएंगे। चूंकि मुझे हुक्म हुआ है नात का, मैं चंद मिसरे से शुरुआत करना चाहता हूँ। इजाजत है मुफ्ती साहब? जरा मुखातिब हो जाए, इधर सुन ले, बाद में बात करें इंशाअल्लाह। जी भाई। मुसलसल गम का मुसलसल चर्चा कर रहा है, मुसलसल चर्चा कर रहा है, मुसलसल गम का
चर्चा कर रहा है, मुसलसल गम का क्या कहने होगा, चर्चा कर रहा है। ये कौन अपने को सस्ता कर रहा है, क्या बात है, ये कौन अपने को सस्ता कर रहा है। और ये खुसूसी तवज्जो चाहूंगा, फरिश्ते हाथ बांधे सुन रहे हैं, फरिश्ते हाथ बांधे सुन रहे हैं। तिलावत घर में बेटा कर रहा है, सुभान अल्लाह। तिलावत बहुत अच्छे, माशाअल्लाह कर रहा है। क्या कहना भाई, जिंदाबाद। तिलावत घर में बेटा कर रहा है, जो था मुमताज, क्या कहना भाई, जो था मुमताज सारे महकशों में, जो था मोहताज सारे महकशों, जो था मुमताज सारे महकशों में। अरे तौबा वो तौबा कर रहा है, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अरे तौबा वो तौबा कर रहा है, बहुत अच्छे। अरे तौबा वो तौबा कर रहा है। क्या कहना भाई, क्या कहना, जिंदाबाद। जो था मुमताज, जो था मोहताज सारे महकशों में, क्या कहना भाई, जो था मुमताज, जो था मुमताज सारे महकशों में, जो था मुमताज सारे महकशों में। क्या कहना, अरे तौबा वो तौबा कर रहा है, बहुत अच्छे। तौबा वो तौबा कर रहा है, बहुत अच्छे, जिंदाबाद। दो मिसरे आप लोगों की शान में मैं दर्ज करूंगा। देखिए, ऐसा है कि हम ईमान वाले हैं और आजमाइश भी हम अगर ये चाहते हैं जन्नत बनाई हमारे लिए गई है, तो आजमाइश की जिम्मेदारी हमारे ऊपर ही होगी। और अल्लाह ताला ने वैसे ही मोमिन के लिए कह दिया है, दुनिया से जल मोमिन व जन्नत लिल काफिर। दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। हमारे दादो अमजद यहाँ सजा के तौर पे दुनिया में उतारे गए और हम यहाँ पे सुकून तलाश कर रहे हैं, तो ये हमारी बड़ी गलतफहमी है। बहरहाल ये मैं दो अशार आप लोगों के सामने अता करें। दोस्ती निभाते हैं, दोस्ती निभाते हैं, दोस्ती निभाते हैं, ये खता नहीं करते। क्या कहने भाई, दोस्ती निभाते हैं, ये खता नहीं करते, ये खता नहीं करते। हम हुसैन वाले हैं, हम दगा नहीं करते। क्या कहने भाई, हम हुसैन वाले हैं, हम दगा नहीं करते। दोस्ती निभाते हम हुसैन वाले, हम दगा नहीं करते। उनके खून में शामिल, उनके खून में शामिल, उनके खून में शामिल
खून मुस्तफा की खुशबू है। क्या बात है भाई, उनके खून में शामिल मुस्तफा की खुशबू है। ये सीतम के बदले में बद्दुआ नहीं देते। क्या बात है, ये सीतम के बदले बद्दुआ नहीं करते। क्या कहने हुए, जिंदाबाद। जिक्र शाने सरवर ने, जिक्र शाने सरवर ने कर दिया है आईना। बहुत अच्छे। जिक्र शाने सरवर ने कर दिया है आईना, कर दिया है आईना। क्या बात है, ऐसे वैसे अब मेरा सामना नहीं करते। क्या कहने भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐसे वैसे अब मेरा सामना नहीं करते। बहुत अच्छे माशाअल्लाह। मुझे पूर्वी का हुक्म हुआ है माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। दो मिसरे मैं पढ़ के आपसे चाहूंगा अता करें। आप लोग एक बार बाबा से बुलंद पढ़ लीजिए दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला। देखिए जब नबी की शान में नात पढ़ी जाए तो देखो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहने में लगता तो है नहीं। हाँ ये अगर कहोगे तो 10-20 नेकी जरूर मिल जाएंगी, है ना। नबी के चाहने वाले हो भाई, नबी के मानने वाले हो, उम्मत मोहम्मद के मान, नबी का नाम हो और खामोश हो, तो ये तो बड़ी बदनसीबी है हमारी। कहिए भाई बाबा से बोलो सुभान अल्लाह। कहते भाई हाथ उठा के, पूरा मजमा हाथ उठा के कहते सुभान अल्लाह। क्या बात है, पढ़े। धीरे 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 पूर्व बयान, धीरे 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 पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल, मदीना उड़ाए ले चल। धीरे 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 पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। क्या कहने भाई, क्या कहने भाई। धीरे धीरे पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। बुढ़िया की गगरी ले गई, बुढ़िया की गठरी लेके चले जब नबी। क्या बात है, बुढ़िया बुढ़िया की गगरी ले गई, चले जब नबी। नबी जी सीरत नबी की देख बुढ़िया ये बोली। क्या कलमा पढ़ा दे सरकार, आहा सुभान अल्लाह। कब का बेकरार, मदीना उड़ाए सुभान अल्लाह, सुभान। धीरे धीरे पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। क्या धीरे धीरे पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। बहुत अच्छे माशाअल्लाह। जीवन की कच्ची गगरी, जीवन की कच्ची गगरी कब फूट जा। क्या बात है, जीवन की कच्ची गगरी कब फूट जा। बहुत कमजोर भाई, बहुत कमजोर डोरी कब छूट जा। क्या बात है, हम देखबा, हमहू देखबा, हम सब देखबा। क्या बात है, आका का द्वार, मदीना उड़ाए चल। क्या बात है भाई, माशाअल्लाह। धीरे धीरे पूर्व बयान, मदीना उड़ाए ले चल। बहुत अच्छे माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।